स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे आयुर्वेदिक कफ सिरप की जो सर्दी खांसी के सीजन में घर घर में बहुत पॉपुलर हो रहा है। ये है हर्बोबिक्स कॉफ एक्सपेक्टोरेंट। देखिए ये बॉक्स कितना सुंदर है। लिवर की फोटो, हर्ब्स की तस्वीरें, लगता है जैसे प्रकृति ने खुद बनाया हो। मैंने इसका पूरा कंपोजिशन पढ़ा है, आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं। और सच बताऊं तो ये 100% हर्बल फॉर्मूला है, कोई केमिकल वाली दवा जैसा नहीं, बल्कि पुरानी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का कमाल है। अब जरा ध्यान से देखिए, हर 5 मिलीलीटर में क्या क्या है। वासक 200 mg, ये खांसी की सबसे बड़ी दुश्मन है, कफ को पतला करती है और बाहर निकालने में मदद करती है। तुलसी 100 mg, इम्यूनिटी बूस्ट करती है और गले की खराश में सच में रामबाण है। मुलेठी बटा यष्टिमधु 50 mg, गले को आराम देती है और कफ निकालने में मदद करती है। पिप्पली 50 mg, सांस की नली साफ करती है और खांसी को कंट्रोल करती है। सुंठी बटा अदरक 50 mg, गर्म तासीर, सूजन कम करने में मददगार। और हाँ, धतूरा नहीं है नहीं, धातकी, अरे रुको, ये हैं सुंठी, पिप्पली, कंटकारी, तुलसी, वासा, यष्टिमधु जैसी क्लासिक आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां। साथ में है मेंटोल, कैरामेल फ्लेवर और सेफ प्रिजर्वेटिव्स। कोई कोडीन नहीं, कोई डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन नहीं, मतलब ज्यादा नींद भी नहीं आएगी। अब सवाल ये है, ये सिरप किस किस में काम करता है? नंबर 1, गीली खांसी, कफ को ढीला करता है और आसानी से बाहर निकालता है। नंबर 2, सूखी खांसी और गले की जलन, तुलसी और मुलेठी यहां कमाल करती हैं। नंबर 3, सर्दी जुकाम, ब्रोंकाइटिस और एलर्जी वाली खांसी, बच्चों से लेकर बड़ों तक डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल किया जा सकता है। अब मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस सुनिए। पिछले हफ्ते मुझे बहुत तेज खांसी थी, रात में ठीक से सो भी नहीं पा रहा था। मैंने हर्बोबिक्स लिया, 5 मिलीलीटर, दिन में 3 बार। सिर्फ 2-3 दिन में कफ ढीला हो गया और खांसी करीब 70% तक कम। और स्वाद मीठा सा, मेंथॉल वाला, बच्चे भी बिना मना किए पी लेते हैं। अब कुछ जरूरी सावधानियां, ध्यान से सुनिएगा। अगर प्रेगनेंसी है या कोई क्रॉनिक बीमारी है तो पहले डॉक्टर से पूछ लें। ओवरडोज बिल्कुल न करें, ठंडी जगह पर रखें और एक्सपायरी डेट जरूर चेक करें। दोस्तों, अगर आप भी बार बार खांसी से परेशान हैं और केमिकल सिरप से थक चुके हैं तो एक बार हर्बोबिक्स जरूर ट्राई कीजिए। ये है आयुर्वेद की पावर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में बताइए आपकी खांसी कैसी है, सूखी या गीली। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।